अगर आपको भी अपने गमले के साइड में जो है ये छोटे छोटे एलोवेरा दिखते हैं तो आपको इसको उखाड़ लेना चाहिए और एक दूसरे छोटे पॉट में जो है आपको लगा लेना चाहिए। देखिए ये मैंने उखाड़ लिया है और अब मैं इसको जो है किसी छोटे पॉट में लगा दूँगी। ये एलोवेरा मैं इसमें लगा दूँगी थोड़ी मिट्टी से साइड करके। इससे क्या है और जो है एलोवेरा जो है रीग्रो होते रहेंगे। देखिए हो चुका है।